इधर उसके फ्रेड ग्राउंड के सामने से गुजर रहे हैं। फिर इधर को आएंगे। ये ले ये ऊपर जा रहे हैं। ये ओए होए, ये है ना C-130। ये C-130 है। ये वो लोडर है ना, लोडर। ये नेवल के नेवी। लटक रहे हैं ना झंडा लेके नीचे आते हैं। ये कलर्स करेंगे, ये सारा करेंगे। ये वाला
ओए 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 ओए। ओए, देख लो। ऊपर जाके नीचे आएंगे फिर। 2 4 6। झंडा भी है, एक के पास झंडा है, इसके पास। अब सही नज़र आ रहे हैं, पहले तो छोटे छोटे। कुछ लैंड करके